माय चैनल। ये सवेरे सवेरे क्या मेरे को यही देखने का है क्या? जो मीम्स बना रहे हैं बनाइए, अच्छा लगता है मुझको। चलो आप खुश तो हो लेते हो, नहीं। आपका धंधा तो चल जाता है। मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे। धंधा चला रहे हो ना अपना धंधा। नहीं, मुझे मजाक नहीं उड़वाना अपनी चीज का, मैं नहीं बताऊंगा। धंधा चलाओ, मीम्स बनाओ, धंधा चलाओ, 4 पैसे घर में लेके जाओ। धंधा फर्स्ट क्लास चल रहा है, टकाटक चल रहा है, और नोटों की तो बारिश हो रही है। जाओ, माँ को खिलाओ, रोटी खिलाओ माँ को। तुम्हें उनकी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, उनकी फिक्र मैं कर रहा हूँ, तुम मेरी फिक्र करो। और बताओ माँ को कि माँ ये हराम काम करके मैं पैसे लाया हूँ। ये क्या बात करता है यार? मीम्स बनाओ, दिल चाहता है मीम्स बनाने का पर बोलने दे, तकलीफ हुआ है बेचारे। मुझे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं जो करता हूँ गलती से नहीं करता। झूठ बोल रहा है। सोच समझ से करता हूँ। तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। गाना बजाओ।